बिहान जी आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो बिहान जी, आप कहाँ पर बिज़ी हैं? ओनली 1 मिनट का समय निकाल लीजिए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाले आपको कब से कॉल कर रहे हैं, कुछ शेयर करना है, कुछ आपसे बात करना चाहते हैं, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो बिहान जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। बात को समझिए और फ़ोन उठाइए। प्लीज़ पिक अप द कॉल।